भाई अब ऐसी आवाज़ ज़्यादा आती है, ज़रा चुप हो जाओ। सामने से तो इसमें आवाज़ जाती नहीं, कितना भी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के बोल लो। और भाई मैं बता दूं, संगत जो दूर की है वो तो मुझे समझ में आता है, भाई ऑफिस वाले बच्चे हैं, देर हो जाते हैं तो मुझे समझ में आता है। लेकिन जो पास के ही बच्चे रात को आते हैं तो मैं रात को गद्दी पे से एक बार उठ जाऊंगी तो उसके बाद में मैं गद्दी पे नहीं बैठूंगी। आप लोग बहुत दूर से नहीं आते हो, दरबार का टाइम 4 बजे का होता है, तो आप समय से पहुँचे, ठीक है। गद्दी पे से उठ के बाबू बहुत कुछ देखना पड़ता है ना, तुम्हारी तरह घरों के काम ही नहीं देखने पड़ते, हमें हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। हमें भगवती का भोग प्रसाद नियम का टाइम होता है, सब कुछ देखना पड़ता है। माई को देंगे तभी माई चलाएगी।